afternoon to all of you. Welcome to Career Odisha. पिलाମାନେ आज आम फर्स्ट आमर फर्स्ट सेमिस्टर जो अच्छे फिलोसॉफिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन से यूनिट आम फर्स्ट यूनिट जोटा कि आमर अच्छे इंट्रोडक्शन टू फिलोसॉफी एंड एजुकेशन सेटा कवर करवा। तो से आमर मेनली आसूचे मीनिंग नेचर एंड स्कोप ऑफ फिलोसॉफी, देन ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ वेस्टर्न फिलोसॉफी, ए ब्रीफ इंट्रोडक्शन टू इंडियन फिलोसॉफी, देन आमर आसूचे नेचर ऑफ फिलोसॉफी, देन स्कोप ऑफ फिलोसॉफी। ठीक अच्छे, तो स्टार्ट करवा चलो। फर्स्ट, मीनिंग ऑफ फिलोसॉफी। The word philosophy comes from a combination of two Greek words, philos जार meaning love and sophia जार meaning wisdom. Means philosophy हमारा दीटा ग्रीक वर्ड गोटे philos and sophia रू आसे जहाँ philos रा अर्थ love एवं sophia रा अर्थ wisdom. Etymologically philosophy means the love of wisdom. Etymologically देखिले philosophy रो माने होचे love of wisdom. To love something is to desire it. माने आम गोटे जिनस को जदि भी भल पाँच ताको आम जमी डिजायर करवा जमी ताको आम आक्वायर कर। सो फॉर मेनी ग्रीक द फिलोसोफर वाज द वन हु डिजायर्ड विजडम। तो केते जण ग्रीक मानक मतरे फिलोसोफर माने से माने जो माने गोटे विजडम को डिजायर करते। फिलोसॉफी गिव्स मैन दैट विजडम with the help of which they understand the whole universe and its implication in relation to themselves and the people around. Means philosophy मनुष्य को गोटे wisdom दिए जार थ्रू रे जहाँ को सब बेस करिकी गोटे होल यूनिवर्स को आमर होल यूनिवर्स को से बुझेब एवं सेटा को इम्प्लीमेंट करिवो डे टू डे लाइफ रे इम्प्लीमेंट करिवो ता निज लाइफ रे हो किंबा तार अराउंड रे जोतिक भी लोक अच्छे से बुझे हो से इम्प्लिकेट कर। देन डेफिनेशन ऑफ फिलोसॉफी। अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल फिलोसॉफी इज द एबिलिटी टू फिट एट इजी इन एनी सोसाइटी। माने फिलोसॉफी अर्थ होचे सबु सोसाइटी रे केमिति आम इजिली रही परिबा फिट हेके। देन इन द वर्ड्स ऑफ जॉन डुई क्रिटिकल रिव्यूइंग ऑफ द सिमिलर थिंग्स माने गोटे जिनसर क्रिटिकल रिव्यू करवा ताकि आमर क्रिटिकल थिंकिंग मध्य बढ़िबो। देन ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ वेस्टर्न फिलोसॉफी। एंशिएंट ग्रीस द ओरिजिन ऑफ वेस्टर्न फिलोसॉफी कैन बी ट्रेस्ड बैक टू द 6th century BC. वेस्टर्न फिलोसॉफी आमर 6th century रे स्टार्ट होता व्हेन द प्री सोक्रेटिक फिलोसोफर सच एज थेल्स Heraclitus and Parmenides began to develop revolutionary theories about the natural world. जेते बेले हमर प्री सोक्रेटिक होंतु थेल्स होंतु हेराक्लिटस होंतु एवं पारमेंडाइज जी आमर रिवोल्यूशनरी थ्योरीज को डेवलप करथिले अबाउट द नेचुरल वर्ल्ड माने आमर नेचुरल वर्ल्ड रो जेते से थ्योरीज डेवलप करथिले ह्यूमन नॉलेज एंड द रिलेशनशिप बिटवीन ह्यूमन एंड द गॉड एवं ह्यूमन नॉलेज अबाउट रे भी डिस्कवर करथिले। तापर आमर रिलेशनशिप कोन रहउची ह्यूमन सहित एवं भगवान को सहित। सॉक्रेटिस, प्लेटो एंड एरिस्टोटल then expanded the discipline of philosophy to include topics such as ethics, politics and metaphysics. या परे सॉक्रेटिस और प्लेटो और एरिस्टोटल से माने फिलोसॉफी रो डिसिप्लिन को माने फिलोसॉफी रो शाखा को आहुरी आगो को बढ़ाई थिले। कौन कौन टॉपिक ऐड करके जमती कि एथिक्स रहिला, पॉलिटिक्स रहिला, मेटाफिजिक्स रहिला। देन मेडिएवल दिस पीरियड आज फोकस्ड ऑन थियोलॉजी with many thinkers using ancient philosophy to explain Christian doctrines. एटा आमर मेनली फोकस करते थियोलॉजी उपरे। ठीक अच्छे। देन with many thinkers माने जो ancient philosophy टाइम रो जतक थिंकर्स थिले सेमानक फिलोसॉफी को बेस करके गोटे क्रिश्चियन डॉक्ट्राइन जो रहिला आमर सही अबाउट से एक्सप्लेन करथिले। देन दिस Renaissance. This period saw a renewed interest in ancient philosophy, particularly Platonism and the emergence of humanism. एटा गोटे
ancient philosophy time रो मैंने ancient philosophy time रे सेटा को ए पीरियड रे सेटा रिन्यू हेथिला सेटा को आउर डेवलप करा जाथिला पर्टिकुलरली जते हम कहउछंती प्लाटोंकर जो रहिथिला हमर द इमर्जेंस ऑफ ह्यूमनिज्म प्लाटोजिम माने तांकर किछि थ्योरी को रिन्यू करथिला तांकर किछि आइडिया को देन Modern, this period was characterized by a focus on how philosophical and scientific knowledge is created. यही पीरियड स्पेसिफिकाली ये पीरियड गोटे क्यारेक्टरिस्टिक्स है ये फोकस करथिला कि माने फिलोसफी और साइंटिफिक नॉलेज केमिति क्रिएट होची देन एंड द रोल ऑफ रीजन एंड सेंसरी एक्सपीरियंस एवं तार आमर रिजन कौन रोचे तार रिजन काम कौन रोचे आम केमिति ताको तार कौन एक्सपीरियंस रोचे सेंसरी एक्सपीरियंस रोचे आइडियाज फ्रॉम दिस पीरियड वे आर यूज्ड इन द एनलाइटमेंट टू चैलेंज ट्रेडिशनल अथॉरिटीज यही पीरियड जो आमर आइडियाटा आसला सेटा आमर ट्रेडिशनल अथॉरिटीज को एनलाइटमेंट करने गोटे चैलेंज रहा माने आम जमी गोटे चैलेंज करपर आमर ट्रेडिशनल अथॉरिटीज को से आमर गोटे वे रहा देन ए ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ इंडियन फिलोसफी The origin of Indian philosophy may be easily traced in the Vedas. आमे भल भाव जानते आम इंडियन फिलोसफी आम वेदरू ही जापर वेदस आर द ओल्डेस्ट स्कैर्ड टेक्स्ट इन इंडिया आमर इंडिया रे वेद हूँ सबुठ ओल्डेस्ट टेक्स्ट स्कैर्ड टेक्स्ट दिस वैदिक ट्रेडिशन हैज टू एस्पेक्ट यार दुईटा एस्पेक्ट वन द एस्पेक्ट ऑफ नॉलेज जोटा को जनन कांड कहते हैं रिचुअलिजम्स कर्मकांड गोटे द एस्पेक्ट ऑफ नॉलेज आ गोटे रिचुअलिजम्स देन द उपनिषदस आर प्योरली मेंट फॉर नॉलेज उपनिषदटा आमर नॉलेज पाई मेंट रोचे ए सिंप्लीफाइड एक्सप्लेनेशन ऑन वेदस आर अवेलेबल इन इंडिया व्हिच इज नोन एज प्रस्थानत्रयम आमर गोटे प्रस्थानत्रयम रोचे से आमर गोटे वेद को सिंप्लीफाइड एक्सप्लेनेशन रही एथिरे तीन टेक्स्ट अच्छे गोटे है उपनिषद ब्रह्मसूत्र एंड श्रीमद् भगवत गीता उपनिषद गोटे रहा सेकेंड थिंग ब्रह्मसूत्र देन श्रीमद् भगवत गीता देन इंडियन फिलोसॉफिकल सिस्टम कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू ग्रुप बेस्ड ऑन द क्राइटेरिया ऑफ एक्सेप्टेंस ऑफ वेद को बेस करके आमर इंडियन फिलोसफी दी टाइप गोटे नास्तिक स्कूल आ गोटे हूँ आस्तिक स्कूल आस्तिक मीन्स थेइस्ट और वन हु बिलीव इन गॉड जी भगवान को बिलीव करुचे ताको आस्तिक कहुए बा थेइस्ट से माने वेदस एंड रीबार्थ माने जे गॉड को बिलीव करछंती देन वेद को बिलीव करछंती आ रीबार्थ हमर रोचे मृत्यु पर पुणी पुनर्जन्म सेटा से मानो को थेइस्ट कहुए बा आस्तिक कहुए देन व्हेयरएज नास्तिक स्कूल हैज नो बिलीफ ऑन दिस नास्तिक तार अपोजिट माने नास्तिक जो मैंने आसते से मैंने भगवान को बिलीव करते वेद को बिलीव करते और रीबार्थ पर मत बिलीव करते व्हेयरएज नास्तिक स्कूल हैज नो बिलीफ ऑन दिस नास्तिक स्कूल यही सब ऊपर बिलीफ रखे इंडियन फिलोसफी कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू ग्रुप्स बेस्ड ऑन द क्राइटेरिया ऑफ बिलीफ इन वेदस इंडियन फिलोसफी आमर दुईटा ग्रुप है क्राइटेरिया जो भी क्राइटेरिया आमर रोचे वेदरे से दुईटा है नास्तिक स्कूल ऑफ इंडियन फिलोसफी आस्तिक स्कूल ऑफ इंडियन फिलोसफी नास्तिक आमर कौन कौन जाऊँगी चारवाक जैन फिलोसफी बुद्धिस्ट फिलोसफी देन आस्तिक आमर कौन कौन आसूँ सांख्य योगा न्याय वैशेषिक पूर्व मीमांसा उत्तर मीमांसा और वेदांत यही सब आमर आसला आस्तिक नास्तिक आमर आस चारवाक जैन फिलोसफी बुद्धिस्ट फिलोसफी देन नेचर ऑफ फिलोसफी कौन नेचर रहा मीनिंग जाने तार डेफिनेशन जाने इंडियन फिलोसफी विषय जाने वेस्टर्न फिलोसफी विषय जाने तो ये आम जाना नेचर ऑफ फिलोसफी माने फिलोसफी नेचर कौन रोचे फिलोसफी इज ए सेट ऑफ व्यूज और बिलीव्स अबाउट लाइफ एंड द यूनिवर्स व्हिच आर ऑफन हेल्ड अनक्रिटिकली फिलोसफी हूँ गोटे व्यू और बिलीफ मैंने विश्वास बा गोटे आमर चिंताधारा अबाउट लाइफ एंड द यूनिवर्स आमर जीवन एवं यूनिवर्स आमर जो रहा से अबाउट व्हिच आर ऑफन हेल्ड अनक्रिटिकली जोटा कि बहुत अनक्रिटिकल Then philosophy is a process of reflecting on and criticizing our most deeply held conceptions and
बिलीव्स फिलोसफी हो गोटे प्रोसेस जोटा कि आम रिफ्लेक्ट कर कौन रिफ्लेक्ट कर कौन क्रिटिसाइज कर जो आमर कनसेप्शन आम बिलीफ कौन रोचे आमर विश्वास कौटी रोचे आमर चिंताधारा कौन रोचे सेटा को से क्रिटिसाइज कर रिफ्लेक्ट कर यहाँ हूँ गोटे प्रोसेस फिलोसफी इज ए रैशनल अटेम्प्ट टू लुक एट द वर्ल्ड एज ए होल यहाँ गोटे आमर रैशनल अटेम्प्ट गोटे रोचे जोटा कि आमे आम वर्ल्ड को एज ए होल देखा आ बुझा philosophy is the logical analysis of language and the clarification of the meaning of the words and concepts philosophy होचे गोटे लॉजिकल एनालिसिस जहाँकि आम लैंग्वेज को एनालिसिस करबा लॉजिकली हो कि तार क्लारिफिकेशन ऑफ द मीनिंग ऑफ द वर्ड्स एवं मीनिंग जो वर्ड गोटे रहा गोटे वर्ड तार मीनिंग कौन रोचे ताको केमती क्लारिफाई करबा एवं गोटे कॉन्सेप्ट रोचे सेटा केमती बुझीबा ताको केमती एनालिसिस करबा तार मीनिंग कौन जानबा केमती क्लारिफाई करबा सेटा देन फिलोसफी presses its inquiry into the deepest problems of human existence human केमती एक्जिस्ट करुचे तार एक्जिस्टेंस कौन केमिति स्टार्ट है केमती आगू बढ़ुचे तार एक्जिस्ट केते दिन पर्यंत रहिबो केबेठू स्टार्ट है एटार गोटे डीपेस्ट माने गोटे ग्रासरूट लेवल रो गोटे इनक्वारी सेटा को सेटा होचे फिलोसफी ता ऊपर बहुत फोकस करता है देन स्कोप ऑफ फिलोसफी आमर फास्ट अच्छे मेटाफिजिक्स जोटा कि आमर रियलिटी उपर क्वेश्चन करे माने जमती कि व्हाट इज रियलिटी कौन रियलिटी डज गॉड एक्जिस्ट भगवान एक्जिस्ट करुँच कि तो मेटाफिजिक्स से ऊपर क्वेश्चन करता बस से ऊपर तार स्टडीटा देन एपिस्टेमोलॉजी होची it is the study of the nature of knowledge and how they are attained and evaluated एटा को रिलेटेड स्टडी नेचर कौन रहिबो नॉलेज एवं सेटा केमिति हम अटेंड करि परबा केमिति इवालुएटेड करि परबा जेमिति कि व्हाट आर द सोर्सेस ऑफ नॉलेज हमर सोर्सेस कौन कौन रहि छि नॉलेज सेही रिलेटेड एपिस्टेमोलॉजी स्टडी करबा देन एक्सियोलॉजी टा हमर को ऊपर स्टडी करे द स्टडी ऑफ द क्वेश्चन ऑफ वैल्यू कौन वैल्यू रोचे आमर जमती कि गोटे वैल्यू रहा एथिक्स आमर कौ आसब कौन आसब स्टडी एथिक्स होचे द स्टडी ऑफ प्रिंसिपल्स मोरल प्रिंसिपल्स अटेम्प्ट टू एस्टैब्लिश रैशनल ग्राउंड्स फॉर गुड कंडक्ट माने एथिक्स आमर आसब मोरल प्रिंसिपल कौन रोचे तापर आमर रैशनल ग्राउंड कौन रोचे आम कौन कोटा गुड कोटा बैड कंडक्ट कोटा राइट कोटा रॉन्ग एटा जानवाई देन आस्थेटिक आमर आसब एटा हो द स्टडी ऑफ द नेचर एंड द वैल्यू ऑफ वर्क्स ऑफ आर्ट एंड द आस्थेटिक एक्सपीरियंस माने आमर गोटे कामर नेचर कौन रोचे तार वैल्यू कौन रोचे गोटे आर्ट कौन माने व्हाट इज वर्क ऑफ आर्ट माने गोटे आर्ट वर्क कौन व्हाट इज ब्यूटी कौन तो यहाँ हूँ एस्थेटिक ठीक अच्छे आमर ए सरी जाइए तक आम सरीगला जमती आम ए मीनिंग नेचर एंड स्कोप देन वेस्टर्न फिलोसफी अबाउट में जानिले देन इंडियन फिलोसफी अबाउट जानिले तापर आम तार नेचर भी जानिले तो ये आमर ये सेसन एंड होदी तुम फर्स्ट टाइम आम चैनल को विजिट करुच तेज आपको सब्सक्राइब करी लाइक करनब एवं समस्त को शेयर कर ताकि समस्त यहाँ को एक्सेस करें। थैंक यू।